हाँ ससुराल में। ये गए गाड़ी हाँ। लेकर रात को 12 बजे। पीछे आते, पीछे पीछे। गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज सुबह सुबह का बजा हुआ है 8 और आज हम लेट हो चुके हैं क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी। कल थी, मैंने आपको बताया था कल वाली वीडियो में, बहुत ज़्यादा ओस गिर रही थी। तो आज होगा हम लेट और ट्रैक्टर हमने सारे निकाल लिए हैं अपने अपने काम पर। और आज है यहाँ पर कार्यक्रम, नुक्ते का कार्यक्रम है। यहाँ पर देखो टेंट लगा हुआ है पीछे और खाना भी यहाँ बन रहा है। तो जो भी काम है ट्रैक्टर का वो करेंगे आज, हम इस वीडियो में दिखाएंगे दिन भर का काम। तो बने रहिए वीडियो के अंदर। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो भाई साहब ये भी निकाल लिया है महिंद्रा 575 और इससे भरेंगे हम कच्ची ईंट। और एक जो सोनालिका आएगा वो वहाँ से भरा दिया है, उसे भरा दी पक्की, वो जाएगा बाज़ार में। और आज जो कार्यक्रम है यहाँ पर, ये सामने कार्यक्रम रखा हुआ है, तो आज छुट्टी रहेगी और थोड़ा बहुत जो काम है वो हम कर लेंगे। तो भाई साहब यहाँ बन रही रसोई। क्या कड़ी है? नहीं कड़ी बन रही भाई साहब यहाँ पे, कड़ी पूरी कार्यक्रम है। तो भाई साहब जो हम कल ले गए थे ट्रैक्टर शाम को, जिसमें काम हो गया था, अब वो पूरा हमने काम इसको करवा लिया है। और यहाँ से इसके 2 टुकड़े हुए थे, वो जो रिलीज बेरिंग होता है वो लगा था बेरिंग, इसमें पलटी खा गया था क्योंकि कीचड़ में ट्रैक्टर चलता है। तो भाई साहब इसमें भी पैकिंग करवा ली थी यहाँ पर। अब यहाँ से पानी इसमें भराएगा नहीं। तो भाई साहब इसको करवा लिया हमने कंप्लीट। और अभी एक आध दिन तो इसको नहीं चलाएंगे और जो सोनालिका है हम उसको चलाएंगे। इसको चलाएंगे एक दिन बाद, क्योंकि जो यहाँ पर जो ट्यूब लगाया था चिपकाने के लिए वो थोड़ा सा गीला है। और जब पूरा सेट हो जाएगा फिर इसको हम चलाएंगे। तो भाई साहब ये चाय पी रहे हैं सब। ये जियाजी आ चुके हैं यहाँ पे, ये बहुत आराम करते हैं जियाजी। और ये बहन बात कर रही है क्योंकि आज वहाँ नुक्ता है नहीं, वो नुक्ते में खाएंगे आज पूरी और कड़ी। कड़ी पूरी 2 चीज़ खाएंगे ही। आज इनका चूल्हा जला ही नहीं आज। तो भाई साहब हो चुका है स्टार्ट सोनालिका। स्वराज को नहीं करेंगे भैया, इससे गोल करेंगे। चिंटू राम राम भैया जी, राम राम। चिंटू और पानी डालना, पानी पानी, डीजल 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 है। पहले में ले लेना, पहले में वो लव लगाया कहीं। तो भाई साहब सोनालिका को उतार दिया है, स्वराज को नहीं उतारा है। गोल करने के लिए ये कर रहे हैं यहाँ पर गोल। आज के दिन तो इस चीज़ हम गोल करेंगे सोनालिका। तो भाई साहब पूरी बन के तैयार हो चुकी है और कड़ी बन के तैयार हो चुकी है और पूरी बन रही है यहाँ पर। तो थोड़ी देर बाद कार्यक्रम चालू होगा। कुछ साथ कितने बजे चालू हो जाएगा कार्यक्रम? 11 बजे करें। 11 बजे चालू हो जाएगा। यहाँ लगा हुआ टेंट और यही रहेगा कार्यक्रम। खड़ी थी दबा हाँ ससुराल में। ये गए गाड़ी लेकर रात को 12 बजे। तो उन्होंने दाल रोटी मिल दी तो क्या कहते, बोलो भैया नाश्ता। भैया ये नाश्ता ले आए हैं, नाश्ता खाएंगे, इसके बाद हिट लगाएंगे। क्या लेकर आए नाश्ते में? नाश्ते में पोहे हैं और समोसे, 2 चीज़ लेकर आए, पोहे और समोसे। इनको खाएंगे और ये राजा भी खाएगा। इसके बाद एक टाइम लगाएगा, इसका छुट्टी करेगा क्योंकि कार्यक्रम है ऊपर। कार्यक्रम में सब खाएंगे कड़ी पूरी। तो भाई साहब महिंद्रा ट्रैक्टर आ चुका है, रोटर भी है और इसमें से भरेंगे मट्टी रोटर से। और वहाँ जो कुंडा आएगा वहाँ डालेंगे। मतलब 2 ट्रैक्टर है, एक ये वाला ट्रैक्टर है और एक जॉन डियर है। मतलब 2 ट्रैक्टर रहेंगे और एक ट्रैक्टर जो है सोनालिका वो गया हुआ वहाँ पर डालने के लिए, और वो डाल के आएगा। फिर इसके बाद 2-3 खेप हमें इसकी डालनी है। तो हमारे पास जो रोटर है महिंद्रा 575, उससे हम भर के डालते हैं। मतलब जो खुद ही गा रही है स्टॉक की, इसको भरते हैं। तो भाई साहब इस महिंद्रा से डालते हैं हम गार। बस इसमें खोदने का सिस्टम नहीं है, बाकी भरने का काम तो पूरा ही कर लेता है इसमें जो महिंद्रा में। और फिर ले जाएंगे कुंडी के अंदर डालने के लिए आराम से।
भाई साहब महिंद्रा उतर चुका है कुंडी के अंदर। गार्ड आते हैं 2-3 ट्रैक्टर से। तो भाई साहब एक टायर तो डाल चुके हैं, एक टायर यहाँ पड़ी है, मतलब 2 टायर डाल चुके हैं और 2-3 टायर डाली थी वो खोल दी थी। और अब उतर चुकी है शाम, देखते हैं। पीछे आते, पीछे पीछे। बस अपो फंस जाएगा, ऐसे तो नहीं फंसेगा। तो भाई साहब एक ट्रैक्टर तो ये खाली हो रहा है और एक ट्रैक्टर जो हैगा जॉन डियर, वो भी आ रहा है। वो आ रही है जॉन डियर, सामने आ रहा है। उसमें मट्टी भरी हुई है और इसमें भी है। तो भाई साहब शाम हो चुकी है और 6 बज चुका है, घर जाने की तैयारी है। काम लगभग पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो मिलते हैं कल अगली नेक्स्ट वीडियो में।